तो कैसे हैं आप लोग। तो हम लेके आ चुके हैं तुम सबके लिए M4 वर्सेस कारल, जो कि दोनों ही बीस्ट गन है, लेकिन एक है हम पप्पा है। चलो बाप को छोड़ो। और आज हम कंपैरिजन लेके आए हैं हमारे गन M416, जो कि मोस्टली यूज़ होता है पबजी मोबाइल में। नूब प्लेयर्स यूज़ करते हैं जिसको एक गेम का रिकॉइल नहीं आता, फिर भी एनीवे 6s पे M4 OP। तो हम कंपैरिजन लेके आ चुके हैं कौन सी गन बेहतर है। तो सब ग्रिप अटैचमेंट लगा के हम 6x का स्प्रे, देखो ये ग्लिच हो गया मेरे साथ, यहाँ पे देख सकते हो। हमें यहाँ पे M4 थे, यहाँ पे M4 देखो, देख सकते हो यहाँ पे मेरे साथ ग्लिच हो गया, भरा हो गया स्कोप। अभी तुम यहाँ पे देख ही सकते हो कि M4 है, बहुत OP है। अभी तुम देख सकते हो, हम भी सब सारे स्कोप लगा के टेस्ट करेंगे तो उसमें भी M4 OP है, क्योंकि इसमें टैक्टिकल स्टोक लगा हुआ है और टैक्टिकल और फायरिंग रेट और रिकॉल सब कुछ M4 का कम है। तुम देख सकते हो आर्मरी में जाके तो M4 को मिलता है पॉइंट। तो देख सकते हो तुम यहाँ पे हम कर रहे हैं, और तुम ज्वाइन कर सकते हो हमारे ऑफिशियल डिस्कॉर्ड में, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन। अभी जाओ ज्वाइन कर लो हमारा ऑफिशियल डिस्कॉर्ड। यहाँ पे तुम्हें हमारी क्लैन ज्वाइन करने का मौका मिलेगा। तो हमारे क्लैन में मैक्सिमम तुम्हें डायमंड पे होना पड़ेगा। मैं हूँ अभी एस पे है, एस हट एस नहीं, राउंड 2x spray with M416 without attachment। फॉरएवर नेम ने निकाले M4 with 6x मारे लॉन्ग रेंज। यहाँ पे तुम देख सकती हो हमने मार रहे हैं विदाउट अटैचमेंट, तो इसमें भी M4 बाजी मार लेता है। तो गांड किसकी मरेगी अगर ओपोनेंट पे अगर M4 है और 6x लगा है, तुम्हारे पास अगर स्कारल है तो तुम्हारी गांड मार लेगा। ये याद रखना कि पप्पा M4 है। लेकिन जिसको भी भाई एक गेम लवर हो भाई, नीचे कमेंट में ज़रूर बताना। मैं एक गेम चलाता हूँ क्योंकि आई एम OP नहीं, अरे मैंने वो। अभी तुम देख सकते हो हम विदाउट अटैचमेंट चला रहे हैं और मुझे इतना रिकॉइल कंट्रोल नहीं आता जितना मैक्स 10 देता है। 2 KD मैक्स 10, 2 KD का मैक्स 10। अरे भाई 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 मैक्स 10 कि एंग्ब्रू का फ़ैन हूँ इसलिए मैं ज़रा बोल रहा। तो कोई भी कॉपीराइट स्ट्राइक मत देना, कोई क्लेम मत देना। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।